वेलकम टू माय चैनल न्यूज़ पार्टी व्यूअर्स। आज हम आए श्री गजानन टूरिस्ट कुंटापाटा। यहाँ पे हमारे पास दुकान है बेसिक्स। आज हम देखते हैं इसमें क्या इशू। इसका हम करेंगे आई स्मार्ट से काम करेंगे हम इसका महिंद्रा आई स्मार्ट से। इसमें एरर है, इसमें एरर आया है डीएफ एरर नो स्टार्ट 106 किलोमीटर। ओबीडी लैम्प ऑन है हमारा। इसका हम काम करेंगे आज महिंद्रा आई स्मार्ट से। पहले हम जाएंगे आई स्मार्ट में, अपना जीतो बेसिक्स है। उसके बाद हम जाएंगे EMS। इसमें एक एरर बता रहा है डीएफ सप्लाई पंप ओपन लोड एरर। हमारा जो डीएफ सप्लाई का जो पंप है टैंक में जो बैठा हुआ होता है उसमें कुछ तो इश्यू है। हम उसके लिए चेक करेंगे, पहले इसका वायरिंग फिजिकली चेक करेंगे, कुछ डैमेज है क्या, कुछ क्या है चेक करेंगे। अच्छा, अब देखते हैं इसमें क्या इशू बन रहा है। हमें डीएफ टैंक चेक करना है। ये जो हमारा डीएफ टैंक का मोटर है, इसका जो कपलर है यहाँ से कट हुआ है। इसका वायरिंग दिख रहा है जो कट हुआ है, एक वायर कट है। अभी हम क्या करेंगे, ये जो सॉकेट है इसको रिप्लेस करेंगे। इसका कपलर कट है, बंद कर। ये हमारे पास कपलर है इसका अवेलेबल, इसको हम करेंगे रिप्लेस। इसमें डायग्राम देखने की ज़रूरत नहीं है, कलर टू कलर कोड है। हमें जो सॉकेट मंगाया है उस पर सेम कलर कोड बैठा हुआ है, उसकी वजह से कुछ इश्यू नहीं है। ये अपना पिंक कलर है, इस पर ब्लैक कलर का वायर है, वो यहाँ पे जोड़ेंगे। आ गया हमारा ब्लू कलर का वायर। कपलर्स हमें और वायरिंग्स प्रॉपर जॉइंट्स करने। अगर इसमें लूज कनेक्शन रहा तो कभी भी एरर बन सकता है। हमारा पिंक कलर का वायर है।
वायरिंग को प्रॉपर टेपिंग करेंगे, इसकी वजह से पानी वगैरह लगकर एरर ना बने। सॉकेट बिठा कर टेपिंग करने की वजह यह है कि वायरिंग का सीक्वेंस जो है वो हमारे हाथ से गलत ना हो जाए, क्योंकि सेम कलर्स के वायर रहते हैं, सीक्वेंस गलत हो सकता है। इसके लिए वापस वायरिंग डायग्राम वगैरह देखना पड़ेगा। इसकी वजह से हमने क्या किया है, सॉकेट लगा कर ही हमने टेपिंग किया है इसको। सॉकेट हमने रिप्लेस कर दिया है। कपलर हमने जोड़ दिया है। हम चेक करेंगे डीटीसी इसका। इसके बाद जाएंगे हम EMS हिस्से में। यहाँ से करेंगे हम क्लियर ऑल DTCs। एस हमारा जो SCR का DTC था पंप के रिलेटेड वो जा चुका है। अभी DTC 3 बाकी है। SCR इंडस्टमेंट स्टार्ट इन्फो 1, दूसरा DTC है SCR इंडस्टमेंट लेवल 2 एक्टिवेटेड 800 किलोमीटर, 700 किलोमीटर और 300 किलोमीटर। थर्ड DTC है SCR इंडस्टमेंट स्टार्ट इन्फो 2। अब इसको हम इसका करेंगे, टेस्ट करने पड़ेंगे। हम जाएंगे रूटीन्स में, क्योंकि DF का पंप जो बंद था इसकी वजह से हमें टेस्ट करने पड़ते हैं। पहले हम जाएंगे राइट डाटा में जाने के बाद SCR राइट 1 करेंगे। इसके बाद यहाँ पे जो है स्टार्ट SCR फर्स्ट फिलिंग स्टेटस को रीसेट करेंगे। ओके, DF टैंक लेवल को रीसेट करेंगे। एस ओके। उसके बाद दो रीसेट करने के बाद हम जाएंगे रूटीन्स में जाने के बाद SCR में जाने के बाद हम करेंगे प्रेशर प्रिपरेशन टेस्ट, चेक प्री कंडीशंस। हमारे कंडीशन टोटल अच्छी हुई है क्योंकि गाड़ी पूरा ठंडा हुआ है। करेंगे ओके। एस ये पूछेगा मेक श्योर फर्स्ट फिलिंग इज डन, हमने फिलिंग किया हुआ है। ओके करेंगे। रूटीन इज रनिंग। ये टेस्ट कम से कम 30 सेकंड का टाइम लेगा। हमारा DF का मोटर है जो टक टक नॉइज करेगा। फर्स्ट टेस्ट हमारा प्रेशर प्रिपरेशन टेस्ट रूटीन सक्सेसफुली कंप्लीटेड हो चुका है। करेंगे इसके बाद हम करेंगे एम्प्टिंग ऑफ SCR सिस्टम टेस्ट, चेक फ्री कंडीशंस। ओके,
यू आर श्योर यू वांट टू स्टार्ट द SCR रूटीन्स, यस करेंगे। मेक श्योर फर्स्ट फिलिंग इज़ डन, ओके करेंगे। हमारा जो टेस्ट है स्टार्ट हो चुका है। रूटीन्स इन रनिंग। हमारा ये भी टेस्ट सक्सेसफुली कंप्लीटेड हो चुका है। अब हम थर्ड टेस्ट करेंगे, DF लीक टेस्ट। चेक फ्री कंडीशंस, ओके, एस, ओके। DF लीक टेस्ट हमारा स्टार्ट हो चुका है। ये कम से कम 2 से 3 मिनट का वक्त लेगा। हमारा DF लीक टेस्ट कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद हम करेंगे डोजिंग वॉल ड्राई एक्चुएशन टेस्ट। चेक प्री कंडीशंस, ओके, एस, डन, ओके। ये भी हमारा टेस्ट रूटलाइन सक्सेसफुली कंप्लीटेड हो। बैक फ्लो पंप टेस्ट। चेक प्री कंडीशंस, ओके, एस, ओके। routine is running। ये भी टेस्ट हमारा कंप्लीट हो चुका है। DF बैकफ्लो पंप टेस्ट कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद हम करेंगे SCR ऑटो EOL टेस्ट। चेक प्री कंडीशंस, ओके, एस, ओके।
ये हमारा SCR ऑटो यूएल टेस्ट कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद हम जाएंगे DTC में। DTC हमारा अभी तक रेड में है, इंडस्टमेंट वाला। अभी इसको हील्ड करने के लिए हमें लेना पड़ेगा टेस्ट ड्राइव। हमारा एरर है, अभी पे तक एरर हुई है, DF एरर, नो स्टार्ट 106 किलोमीटर। और हमारा हम करते हैं व्हीकल को स्टार्ट। वीडियो वगैरह जा चुका है, सिर्फ हमारा DF एरर, नो स्टार्ट 106 किलोमीटर एरर रहा है। इसके लिए हमें करना पड़ेगा टेस्ट ड्राइव और ये व्हीकल को हमें चलाने पड़ेगा कम से कम 10 किलोमीटर। अब चलो हम चलते हैं टेस्ट ड्राइव के लिए। हम 3 किलोमीटर आए हैं। 3 किलोमीटर में हमारा DP रीसेट हो चुका है। हमने 3 किलोमीटर ड्राइव किया सब गियर में। 3 किलोमीटर आने के बाद जो है हमारा जो एरर है वो रीसेट हुआ है। क्लस्टर में भी कोई एरर नहीं है। OBD लैम्प हमारा जा चुका है मोड में। जीतो जीतो बेसिक्स। हमारा जो DTC है वो पूरा हील्ड में जा चुका है, हिस्ट्री में है। हम जाएंगे EMS इश्यू में। ये हमारा DTC जो है हील्ड में जा चुका है। यहाँ से करेंगे हम क्लियर ऑल कोड्स S। उसके बाद हम जाएंगे EMS में, एक बार चेक करेंगे DTC कुछ है क्या। हमारे DTC सब जा चुके हैं और एरर भी जा चुका है। एक बार इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देख लेते हैं। हम करेंगे अब गाड़ी व्हीकल को स्टार्ट। ऑल DTC जा चुके हैं, एरर जा चुका है और DTC भी क्लियर हो चुके हैं। अब हम करेंगे इसका रीजनरेशन। हम जाएंगे रूटीन्स में। रूटीन्स में जाने के बाद DPF चेक प्री कंडीशंस। एक दो कंडीशन जो हैं जो अचीव नहीं हुए हैं। हमारा टेम्परेचर जो है 56.26 है और ड्रिवन साइकिल जो है 23 है। कि हमें पहले हमें दो कंडीशन अचीव करनी पड़ेंगी तभी रीजनरेशन होगी। अब तो थोड़ी सी व्हीकल को हम रेस देते हैं। टेम्परेचर आने तक हम वेट करेंगे। EMS में जाके हम देखेंगे। अभी रूटीन्स में जाएंगे। रूटीन्स में जाकर देखेंगे हमारे प्री कंडीशन अचीव हुए हैं क्या। प्री कंडीशंस हमारी टोटल कंडीशन जो है अचीव हो चुकी हैं। सुट मास हमारा 0 ग्राम है, फिर भी हम इसको रिजर्वेशन करेंगे। ओके यस, हमारा रिजनरेशन स्टार्ट हो चुका है। ये कम से कम 25 से 30 मिनट लेगा रिजनरेशन के लिए।
हमारा रीजंक्शन कंप्लीट होने आया है, 24 मिनट हो चुके हैं। हमारा डीएफ कूलिंग डाउन प्रोसेस स्टार्ट है अभी ये डीएफ कूलिंग डाउन जो है 2 मिनट तक होगा, 2 से 3 मिनट लगेंगे। इसके बाद हमारा गाड़ी नॉर्मल कंडीशन पर आएगा। हमारा कूलिंग डाउन का प्रोसेस चालू है, 1 से 2 मिनट लगते हैं इसको। कूलिंग डाउन होने के बाद अपना रीजंक्शन कंप्लीट होगा और गाड़ी नॉर्मल स्टेज पर आएगा। नॉर्मल स्टेज पर गाड़ी आ चुका है, रूटीन सक्सेसफुली डन हुआ है। कौन आया है? हमारा रीजंक्शन कंप्लीट हो चुका है, गाड़ी नॉर्मल स्टेज पर आया है। अब हम चेक करेंगे इसका डीटीसी में जाएंगे। डीटीसी हमारा कुछ भी नहीं है। उसके बाद हम देखेंगे राइट डाटा में जाएंगे। राइट डाटा में जाने के बाद हम जाएंगे SCR1 में, राइट वन में अभी हमारा जो डीएफ का टैंक का लेवल जो बता रहा था, यहाँ पे हमारा सेट हो चुका है। 11,699 किलोमीटर जाएगा। हमारा डीएफ लेवल सेट हो चुका है और हमारा एरर भी जा चुका है। हमारा ओबीडी लैम्प भी ऑफ हो चुका है। ये हमारा वर्क डन हो चुका है। थैंक्स फॉर वॉचिंग। हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। ऐसे मोर इन्फॉर्मेशन वीडियोज़ के लिए जो भी महिंद्रा के रिलेटेड है, इसके लिए हमारे चैनल को ज्वाइन करें, सब्सक्राइब करें।